मिलिए मिस्टर मासर से, महल्ले का खुद साख्ता बादशाह। एक सुबह वो चुपके से किचन में दाखिल होता है, नजर पड़ती है चूल्हे पर तली हुई मछली पर और दिल ही दिल में सोचता है, ये मेरा सुनहरी मौका है। वो छलांग लगाता है, लेकिन जा गिरता है सीधा आटे के प्याले में। अब पूरी बड़ी सफेद भूत बन गई और घर में दौड़ते हुए हर जगह पंजों के निशान छोड़ती जाती है। मालिक चीख रहा है, कुत्ता भौंक रहा है और मिस्टर मासर अब भी आटे में लथपथ सोफे के नीचे जा छुपता है। लेकिन जनाब, वो हर बार छींक मारता है तो आटे के छोटे छोटे धोई के बादल बाहर निकलते हैं। आखिरकार जब हंगामा थमता है तो वो फखर से दम ऊपर करके बाहर निकलता है, जैसे कोई नया हीरो बन गया हो। दी इनक्रेडिबल पावर्ड कैट। और मछली, वो तो फिर भी ना मिली।